Alright, I think we are about to enter. Namaste ji, good morning from Hawaii. I hope you guys are doing absolutely fine. Wait, let me just set my camera down here. I don't think I can ever get bored of this view. Anyway, aaj kaafi windy hai, so I don't know if the audio is coming perfectly fine or not, but I'm using this lavalier mic for now. Anyway, aaj ka plan ye hai that I'm heading to this place called Hana. It's a town or village. Basically, it's located at the tip of the island on the other side. So, Hana town mein zyada kuch nahi hai, but what's interesting about the whole plan is that the road to Hana or the highway is basically a 100 or 120 kilometer long stretch that goes along the coastline. Forest se through jata hai, hikes hai bahut sari, there's waterfalls on the way. So it's supposed to be quite beautiful. So aaj convertible Mustang ki pure maze lete hue jayenge. Time ho raha 9:30 in the morning. It's bright and sunny. Deer na karte hue, let's head out. Rasta kafi lamba hai, so I'll see you guys at the car. But ek second, jaane se pehle let me just show you guys ki pani yahan pe kitna clear hai. I'm not even joking. It's crystal clear. Look at this. This is probably like say 6-7 feet yahan pe shallow mein, and bilkul crystal clear pani hai. There are people kayaking, and I think you can see like 20 or 25 feet niche clearly. So that's how clear it is. But for now, let's head out. Alright, so we've just left, and hopefully audio clear aa raha hai because convertible ka top khula hua hai. But just look at this, guys. Last 2-3 days mein, this has become my favorite road. Bilkul Airbnb ke bahar wali main road hai. But the way the trees are coming on, inclined onto the road, just amazing. गूगल मैप्स यहाँ से 2.5 आवर्स दिखा रहा है, देखते हैं कितनी देर लगती है पहुँचने में. सो गाइस, आज का ब्लॉग ऑब्वियसली थोड़ा डिफरेंट होने वाला है बिकॉज ड्राइव ही ड्राइव है, बट व्यू के मज़े लेते हुए चलेंगे. जस्ट लुक एट दिस. और ये तो अभी ट्रेलर है, तो दीदी अभी चला रही है. आई स्विच विद हर इन अ बिट. तो यहाँ पे तो पूरा टेरेन ही चेंज हो गया है. कपल ऑफ मिनट्स अगो वी वर ड्राइविंग अलोंग द कोस्ट लाइन, और अब इट्स ऑल फ्लैट लैंड. हम एक्चुअली एयरपोर्ट के काफ़ी पास से निकल रहे हैं, बट यार अल्टीमेट मतलब मज़ेदार वाटर ड्राइव अभी तक. आगे तो पता नहीं क्या ही होगा. चलो देखते हैं आगे भी क्या होता है. This easily might be one of the best drives that I've ever done. मतलब एक तो greenery यहाँ पे next level है, and ऊपर से the coastline view. मतलब I don't have words to describe it, and camera is definitely not doing justice to it, but थोड़ा बहुत आप लोगों का idea तो हो ही रहा है कि क्या जगह है. तो अपनी आज की drive की पहली waterfall, and क्या बढ़िया लग रही है. Obviously यहाँ लद्दाख जैसी water crossings तो नहीं है क्योंकि proper bridges बने हुए हैं, but भाई अल्टीमेट. एंड आई थिंक यहाँ से एवरी 10-15 मिनट्स एक वाटरफॉल आने वाली है. एक तो ये आगे वाली गाड़ी इतना इरिटेट कर रही है ना. We'll be right back.
what a drive so far. I've made a quick stop and this was the road where we came from. We'll continue going, but why we made a stop was, look at this view. Wow. तो एक और वाटरफॉल एंड ये वाली तो काफी बड़ी लग रही है भाई, लोगों को देख के मेरा भी मन कर रहा है। दीदी रुके क्या? Alright, so another quick stop and अभी हम रुके हैं एक वाटरफॉल पे। भाई there are like hundreds of waterfalls on the whole way, but this one definitely looked pretty tempting. तो फोटोज लेंगे एंड बस फिर चलते हैं। तो मैं स्विमिंग ट्रंक्स तो पहन के आया हूँ, बट आई डोंट थिंक मैं स्टिल पानी में जाऊँगा। So there's a way that goes all the way down till the waterfall. काफी स्टीप है। Are you sure? भाई साहब व्हाट एन एक्सपीरियंस। पानी चिल्ड है, मतलब इट्स लाइक आइस कोल्ड वाटर, बट भाई साहब क्या मजेदार है। ऋषिका तो भाई यहाँ से 4 या 5 किलोमीटर दिखा रहा है हाना। शॉप्स के बोर्ड्स एंड ऑल भी आने शुरू हो गए हैं, सो वी आर ऑलमोस्ट देयर, बट बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। तो पहले कुछ खाएंगे फिर देखेंगे क्या करना है। चलो भाई बोर्ड आ गया, वेलकम टू हाना। तो गाइस यही है हाना, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस 2 किलोमीटर का होगा मुश्किल से, मे बी 4 या 5 ब्लॉक्स। इनफैक्ट ज़्यादा कुछ खुला भी नहीं है, कोई शॉप्स भी नहीं है, एंड खाना ढूंढना है। तो आई थिंक वी आर थिंकिंग ऑफ जस्ट हेडिंग बैक आउटस्कर्ट्स पे जहाँ से हम आए हैं, बिकॉज टाउन शुरू होने से पहले थोड़े बहुत बोट्स तो दिखे थे, तो वहाँ पर चल के देखते हैं कुछ अगर खाने को मिलता है या नहीं। तो वी आर फाइनली रीच हाना। ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा टाउन है, लाइक आई सेड 2-3 गली का ही है, बट द ड्राइव टिल हेयर वॉज अमेजिंग मैन। वॉट अ ड्राइव, वन ऑफ द बेस्ट ड्राइव आई हैव डन सो फार। वाटरफॉल्स थ्रू द रेन फॉरेस्ट एंड देन ओशन हमेशा ऑन द लेफ्ट, इट वॉज जस्ट आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। एनी वे काफ़ी भूख लग रही है, यहाँ पर कुछ खाएँगे। ऑब्वियसली पहले पेट पूजा फिर काम दूजा, सो खाएँगे, विल चिल आउट अ बिट, देखेंगे यहाँ से व्यू पॉइंट्स एंड ऑल, and then we will head back home. I'll see you guys in a bit. तो plan तो था to go to this famous black sand beach, but unfortunately covid की वजह से वो बंद है, तो अपना थोड़ा कट गया है, but कुछ तो करना है। हमें चलते फिरते एक board दिखा है यहाँ पे that says lava tube करके कुछ है, तो कुछ करने को नहीं है और चुल भी है, तो जाके एक बार देख के आते हैं है क्या। और ये मस्टैंग में ऑफ रोडिंग करते हुए लोग अपनी यहाँ 4x4 और जीप लेके आए हैं और हम यहाँ मस्टैंग में आए हैं, बताओ। बट भाई ये भी एक्सपीरियंस है क्यों। एनीवे देखते हैं इतना अंदर आना वर्थ इट था भी या नहीं। होपफुली जगह बढ़िया ही है,
बट वो तो अब जाके ही पता चलेगा. एनीवे चलो देखते हैं. सो वी मेड अ क्विक स्टॉप हियर एट अ फार्म लैंड, आई मीन नॉट अ फार्म लैंड बट बेसिकली काफ़ी प्रिटी एरिया था. छोटी सी रोड जा रही थी तो हमने अंदर ले ली एंड लुक एट द प्लेस, आई मीन राइट इन द मिडल ऑफ नेचर. जस्ट हैव अ लुक. वाओ, दिस माउंटेन्स. आई करेक्शन, सॉरी फार्म लैंड नहीं है बट दिस इज एक्चुअली अ प्लेस टू विजिट हियर एंड इट्स कॉल्ड द हाना लावा ट्यूब. आई थिंक इट्स बेसिकली अ केव मेड आउट ऑफ वॉल्केनिक लावा. तो लेट्स सी, लेट्स गो आस्क द काउंटर की क्या सीन है जाने का अंदर. अगर होगा बहुत ही बढ़िया. तो भाई सीन कुछ ऐसा है, हम तो ऐसी एक कच्ची सी रोड लेके आ गए जस्ट टू हैव अ गुड ड्राइव बट दिस लाइक आई सेड टर्न्ड आउट टू बी एन अट्रैक्शन कॉल्ड द हाना लावा ट्यूब एंड इट्स रियली अ एंड इट्स एक्चुअली अ केव विच इज क्रिएटेड बाय वॉल्केनिक लावा लाइक आई सेड. तो कुछ नहीं, हम तो ड्राइव करने आए थे, अब $20 की टिकट ली है एंड अंदर जाके देखते हैं कि कैसा है. आई होप इट्स वर्थ इट. ये तो बिल्कुल जुरासिक पार्क वाली फील्स है. फेंस लगी हुई है, पीछे वही फॉरेस्ट वाले माउंटेन्स. तो आई थिंक वी आर अबाउट टू एंटर. इन्होंने फ्लैश लाइट दी थी सो लेट्स टर्न दैट ऑन. तो पानी गिर रहा है हर जगह से. एंड काफी अंदर तक जाता है. भाई साहब तो जगह जगह बोर्ड्स होने वाले हैं. इफ़ यू गाइज आर इंटरेस्टेड इन रीडिंग अबाउट द प्लेस डेफिनेटली स्टॉप द वीडियो एंड एक बार पढ़ लेना. ऐसा लग रहा है रेजिडेंट ईवल खेल रहे हैं. भाई यहाँ तो कभी भी कुछ भी आ जाए, पीछे आगे पीछे से बिल्कुल रेजिडेंट ईवल वाली फील है भाई. धुतन दे रहा कम. तो फाइनली एंड पॉइंट आ गया है. आई मीन केव यहाँ से भी आगे जा रहा है और बट हम इससे आगे नहीं जा सकते. भाई क्या अल्टीमेट था. जगह जगह देर आर रेड बोल्डर्स विच आर बेसिकली मेड ऑफ आयरन एंड दिस होल केव इज मेड अप ऑफ लाइक जब लावा फ्लो हुआ था इट जस्ट क्रिएटेड दिस पैसेज एंड वो जो होल था दैट इज़ वेयर द लावा बेसिकली गॉट एन आउटलेट टू द सर्फेस ऑफ द अर्थ. तो भाई मैंने काफ़ी अंडर एस्टिमेट कर दिया. छोटा सा केव नहीं था बट इट वॉज मोर लाइक अ किलोमीटर लॉन्ग पैसेज टू द सेंटर ऑफ द अर्थ. बट भाई आई डोंट थिंक मैंने ऐसा कभी पहले कुछ देखा है. इट्स लाइक व्हाट एन एक्सपीरियंस. एंड प्लान नहीं था बट वी रैंडमली स्टंबल्ड अपॉन इट. मज़े आ गए.
आई एम बैक होम, बालों को इग्नोर करना। बीच पे बस यही दो प्रॉब्लम है कि महीनों महीनों तक एक तो सैंड निकलती रहती है बॉडी और बालों में से, और बाल बहुत रफ हो जाते हैं। एनीवे आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। आई सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन। अंटिल देन टेक केयर, आई सी यू नेक्स्ट टाइम। क्यों किया तूने चीट, उसने कहा पहली बार, फिर कहा कि तू स्वीट, अब निकाल अपनी कार, बजाया अरिजीत ऑन रिपीट फॉर एन आवर, फिर बोली लेट मी स्लीप, अब बजा ले तू लमार।